एक समय की बात है जब दुनिया में परियों का राज्य था। सभी लोग खुश थे और सुखी जीवन का आनंद ले रहे थे। एक बहुत ही सुंदर और बुद्धिमान परी रहती थी जिसका नाम था निशी। निशी अपनी खूबसूरती और बुद्धिमान होने के कारण राज्य में सभी को बहुत पसंद थी। एक दिन परी निशी ने देखा कि राज्य में बहुत सी समस्याएं हो रही है। लोग एक दूसरे से लड़ रहे थे और अफसोस की बात यह थी कि इससे यह राज्य बिगड़ता जा रहा था। निशी परी को यह सब देखकर बहुत दुख हुआ और उसने अपने प्रभु इंद्र से प्रार्थना किया। हे प्रभु इंद्रदेव, इस समस्या का समाधान देने की कृपा करें और धनियापुर राज्य में सभी को फिर से पहले जैसा खुशहाल कर दीजिए ताकि लोग फिर से मिलकर रहे और एक दूसरे से इस तरह से ना झगड़े और राज्य में फिर से पहले जैसा खुशी लौट आए। मेरी यही विनती है। इंद्र ने परी निशी को बहुत सोच विचार करने के बाद बताया। निशी परी, इस समस्या का समाधान सिर्फ एक विद्वान व्यक्ति ही कर सकता है जो अनुभवी और बुद्धिमान हो। हे इंद्रदेव, मैं निशी परी इस राज्य में उस विद्वान व्यक्ति का पता लगाऊंगी और उससे मदद मांगूंगी। मैं आपको वचन देती हूँ। फिर परी निशी ने राज्य पर अपनी यात्रा शुरू की। कुछ समय बाद उसने एक युवा लड़के को देखा जो बहुत ही बुद्धिमान देखने से लग रहा था। निशी परी ने उससे मदद की बात की और उससे राज्य की समस्याओं के बारे में बताया। उस युवा लड़के ने निशी परी की बात को ध्यान से सुना और समाधान भी बताया। निशी परी ने उस युवा लड़के को अपने साथ राज्य में चलने का अनुरोध किया और उस लड़के ने निशी परी के साथ चलने के लिए मना भी नहीं किया। तभी निशी परी के साथ वह युवा लड़का राज्य में पहुंचने के बाद उस युवा लड़के ने सभी राज्य वाले को समझाया। झगड़ने से कोई फायदा नहीं होता, बल्कि अशांति बनी रहेगी। एकता में बहुत शक्ति होती है। आंख सिर्फ वही देखती है जो मन समझने के लिए तैयार होता है। इसलिए अगर हम सब मिलकर रहें तो लड़ाई कभी नहीं होगी, बल्कि हमारा राज्य फिर से पहले जैसा खुशहाल हो जाएगा और आगे का जीवन भी सबका खुशी होगा। युवा लड़का के समझाने से राज्य के लोग बातें को समझ गए और उसके समझाने से राज्य में फिर से खुशी आ गई। सभी लोग उस युवा लड़के को धन्यवाद देने लगे और निशी परी ने अपनी खुशी उस युवा लड़के से व्यक्त किया। उसने उस लड़के का साथ नहीं छोड़ा और उसे बहुत से अनुभव और ज्ञान प्राप्त किए और सभी खुशी खुशी रहने लगे।